मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तः कर रहा हूँ काब काबिन मालिक रजी अल्लाह का वह वाक़ा पिछले विलाग में पिछले वीडियो में हमने तकरीबन दस मिनट उस पर गुफ्तु की थी आज तकरीबन इतनी ही गुफ्तु और करते हैं इसके ऊपर ये किस्सा अपने अंदर बहुत से सबक रखता है जो हर मोमिन के दिल नशीन होने चाहिए ये किस्सा उस माशरे की रूह को बड़ी ख़ूबी के साथ हमारे सामने बेनकाब करता है जो नबी अक्रम सल्ला वसम की क़्यादत में बना था उस माशरे की ये किस्सा एक पूरी तफसीर हमारे सामने रखता है एक तरह मुनाफ़िन थे कि जब सल्लल्लाहु रसुल्लम वापस आए तो उन्होंने कैसी कैसी झूठी बातें आकर करी और अपने उनके उज़र को कबूल कर लिया अब दूसरी तरफ वो मुनाफि थे दूसरी तरफ ये आ, म, कार मोमिन है जिनमें से दो जंगे बदर में भी जा चुके हैं और ये जो है ये रसोल्ला के साथ तमाम वजबात में शामिल हुए हैं दूसरी तरफ एक कार मोमिन है जिसकी जानी सारी पर शुबा तक की गुंजाइश नहीं है और वो झूठी बातें भी नहीं बनाता साफ साफ कसूर का एतराफ़ कर लेता है मगर इस पर गज़ब की बारिश कर दी जाती है इस बिना पर नहीं कि उसके मोमिन होने में कोई शुबा हो गया था बल्कि इस बिना पर कि मुमिन होकर उसने वो काम क्यों किया जो मुनाफिकों के करने का था मतलब ये था कि ज़मीन के नमक तो तुम हो तुमसे भी अगर नमकीनी हासिल नहीं हुई तो फिर और नमक कहाँ से आएगा और दूसरी तरफ ये भी देखिए कि इसका हर पहलू बेनजीर है और ये फैसला करना मुश्किल हो जाता है कि किसकी ज़्यादा तकलीफ ता तारीफ की जाए लीडर नेत सख्त सजा दे रहा है मगर गुस्से और नफ़रत के साथ नहीं गहरी मोहब्बत के साथ दे रहा है बाप की तरह शोला बार निगाहों का एक एक गोशा हर वक्त ये खबर दिए जाता है कि तुझसे दुश्मनी नहीं है बल्कि तेरे कसूर पर तेरी ही खातिर दिल दुखा है तू दुरुस्त हो जाए तो ये सीना तुझे चिमटा लेने के लिए बेचैन तो है पैरों हैं उन सजा की सख्ती पर वो तड़प रहे हैं मगर सिर्फ यही नहीं कि उसका कदम जाए अतात से एक लम्हा के लिए भी नहीं ड़, नहीं डगमगाता ड़, नहीं बल्कि अपने लीडर महबूब लीडर के खिलाफ कोई शिकायत तक अपनी ज़बान पर आने नहीं देता बल्कि इसके बरवक्स वो लीडर की मोहब्बत में और ज़्यादा सरशार हो गया है सजा के इन पूरे पचास दिनों में उसकी नज़रें सबसे ज़्यादा बेताबी के साथ जिस चीज़ की तलाश में रही वो ये थी कि सरदार की आंखों में वो गोशा इल्तफात इसके लिए बाकी है या नहीं जो इसकी उम्मीदों का आखिरी सहारा है दूसरी तरफ डिसिप्लिन का ये हाल है कि उधर लीडर की जबान से बाइकाट का हुक्म निकला इधर पूरी जमात ने मुजरिम से निगाहें फेर ली अंदाजा लगाइए सब इतने बड़े साहबी थे इनके रिश्तेदार तक जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई इनसे गुफ्तगू नहीं करेगा तो किसी ने बाहर ऐलानिया तो छोड़ो खलबत में खामोशी में जब वो अपने चचा के चचाजाद भाई के पास गए और उनसे पूछा तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया था तीन दफा पूछ कर जब कसम दी तब कहा था कि अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है तो जैसे रसूल अल्लाह ने कहा ऐसा लगा कि वो दुनिया उसके लिए पलट गई नहीं है जलबत तो दनकरार खलबत तक में कोई करीब से करीब रिश्तेदार और गहरे दोस्त से गहरा दोस्त भी उससे बात नहीं करता बीवी तक इससे अलग हो जाती है खुदा का वास्ता देकर पूछता है कि मेरे खुलूस में तुमको कोई शुभ तो नहीं है मगर वो लोग जो उम्र से उसको मुखलिस जानते थे साफ कह देते हैं कि हमसे नहीं खुदा और इसके रसूल से अपने खलूस की सनत हासिल करो दूसरी तरफ इखला की स्पिरतनी बुलंद और पाकिजा है कि इस शख्स को इस बात पर कि अल्लाह के रसूल आले स्सलातु आले स्सलातु आले ने सजा सुनाई है कोई ऐसा नहीं होता कि उसके मुखालिफ उसको जो है और कम करने के लिए उसके रुतबे को कि उसके खिलाफ कोई महाज खोल देते ऐसा भी बिल्कुल नहीं हुआ यह है वो जमात कि जब ऐलान हुआ तो उन्होंने बात करनी छोड़ दी और जब ऐलान हुआ कि अल्लाह ने माफ़ कर दिया तो भाग कर सबसे पहले उसके पास जाते हैं और दूर से पुकार कर कहते हैं काब बिन मालिक अल्लाह ने तुझे तो माफ़ कर दिया फिर एक आदमी शख्स नहीं सैकड़ों हज़ारों शख्स भाग भाग कर जा रहे हैं अल्लाह लाल ला। और इसे खुशखबरी सुना रहे हैं कि अल्लाह के रसूल अल्लाह ने तुम्हें माफ़ फरमा दिया है ये थे वो लोग और ये थी वो जमात जिसको को बनाने के लिए अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी पूरी ज़िंदगी खर्च की थी ये वो लोग थे तो आपके कहने पर इसी तरह अमल करते थे जिस तरह आपके मुंह से निकल जाता था अंदाज़ा लगाइए सिर्फ़ एक सुस्ती की वजह से ये नहीं कि उन्होंने इनकार कर दिया हो और ये भी नहीं था कि उनके दिल में कोई मुना, कोई मुराफत थी बात सिर्फ ये थी कि वो ये समझ रहे थे कि हमारे पास सवाल ये हैं हम जाकर पकड़ लेंगे और जाकर पकड़ नहीं सके वो अंदाज़ा लगाइए इतनी सी बात पर कितना बड़ा अल्लाह के रसूल सलाम ने उन सब के लिए एक बना कर दिखाया उनको कि जब जंग का मौका हो इस्लाम पर कोई सख्त वक्त हो तो बड़े से बड़े अहल ईमान के लिए भी ज़रा सी कोताही माफ़ नहीं होती कितना बड़ा सबक है हमारे लिए हमारे माशरे के लिए क्या आज इस मुशरे में हमारी भी ये हालत है कि अल्लाह का अल्लाह के रसूल असलात का जब कोई हुक्म हमारे सामने आ जाता है तो क्या हम इसी तरह करते हैं मुसलमान होने की हैसियत से उनमें और यकीन करो आने वाले कि करोड़ों अरब मुसलमानों में कल मैं शहादत के बाद तो कोई फर्क नहीं है हम भी अल्लाह पर मैदानियत अल्लाह को एक अल्लाह मानते हैं वो साहब आक्राम भी अल्लाह को अल्लाह मानते थे और रसूल सलातम को रसूल मानते थे मगर उनके ईमान का क्या दर्जा था उनके क्या ईमान का क्या दर्जा था कि अल्लाह ने खुद फरमाया अल्लाह पर अल्लाह ने खुद फरमाया कि मैं पलट आया उनकी तरफ ताकि वो मेरी तरफ पलट आए सुमा सुबा तुम अल्लाह वक़ पर अंदाज़ा लगाइए उनके रुबे का अंदाज़ा लगाइए उनके दिल के खलूस का कि किस खलूस के साथ उन्होंने उस काबिन मालिक ने अपने पचास दिन गुजारे क्या उन पर गुजर रही होगी मदीने में क्या हालत होगी उनकी वो कहते हैं मुझे ऐसा लगता था कि मेरी ज़िंदगी बोझ बन गई है मुझ पर कुरान ने बेहतरीन लफ्ज इस्तेमाल किए कि ज़मीन अपनी वस्अअ के बावजूद उन पर तंग हो गई अल्लाह पर मदीना कितनी बड़ी जगह होगी उससे बाहर का सहरा पहाड़ कितनी बड़ी जगह होगी मगर उनके लिए ज़मीन ऐसी लग गई कि अल्लाह के रसूल जब मुझसे नाराज़ हैं तो मेरी ज़िंदगी का फ़ायदा क्या है ये वो सबक़ जो मैं चाहता था कि इसी तरह आपको सुनाऊँ जैसे तफसीर की किताबों में लिखा हुआ है अल्लाह मुझे और आपको भी ये तोफ़ी दे कि हम अपने अल्लाह के अकाम पर और नबी सलाम की सुन्नत पर इसी तरह अमल करें जैसे कि आपके मुखलि साहबा रजी अल्लाह तन मजमाइन ने करके दिखाया है वलैनबला व आखिर दावाना अनिलहमदिल्ल रबीआलमी